फ्रीज में, एसी में जो गैस चार्जिंग होती है उसका ये मीटर हमारे पास में अवेलेबल मिल जाएगा आपको। बहुत अच्छी हैवी ड्यूटी का ये है। अगर जी ये देख सकते हो बीच में शीशा भी इसके लगा हुआ आएगा। बहुत अच्छी क्वालिटी का ये है। जिस भी भाई को ये परचेज़ करना हो, सिंगल पीस चाहिए सिंगल पीस भी मिल जाएगा, और आपको ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए ज़्यादा क्वांटिटी में मिल जाएगा। कैश ऑन डिलीवरी हमारे पास अवेलेबल नहीं है, पहले पेमेंट करना होता है, बाद में ही माल जाता है। तो जिस भी भाई को ये चीज़ चाहिए तो जो डिस्प्ले पे नंबर है हमें ऑर्डर कर सकता है।